जिस तरह दिल्ली में बीजेपी सरकार बनते ही सबसे पहले गरीबों के झुग्गी झोपड़ी पर बुलडोजर चलाया, ठीक उसी तरह बिहार में बीजेपी सरकार बनते ही बिहार के गरीबों के झुग्गी झोपड़ी और घरों पर बुलडोजर चल रहा है। ऐसा नहीं है कि इन लोगों को कोई नहीं समझाया था, बल्कि सब कुछ जानने के बावजूद भी बिहार के लोगों ने गलत डिसीजन लिया है। अब बिहार के बाद कौन सा स्टेट का नंबर है, आप लोग ही कमेंट में बताएं।